सा प्रॉब्लम हो सकता है। अभी मेरा पास आदमी भी नहीं है दोस्तों, एक हाथ में कैमरा हर से हम वीडियो बना रहे, तो अकेला काम कर रहे सब। हर चीज़ हो गया, फटाफट से फिट करेंगे। 3 से 4 मिनट लगेगा फिटिंग करने में। देखिए ऐसा हम टाइट कर दे, यहाँ पे पलाक रेंज फंसा दे, यहाँ पे गुटी हैंडल ऐसा हम टाइट कर ले, ठीक है ना। क्या हम अकेला है इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। दोस्तों चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों ज़रूर शेयर कीजिएगा। यहाँ पे प्रीमियम है सेल्फ का। चलो ये जो रोस्ट आता है मतलब बूस, थोड़ा सा छोटा सा बूस भी लगता है यहाँ पे, तो रेसिवन भी डालना पड़ेगा। मैग्नेट कवर का गैस्केट या पैकिंग कोई दोनों सेम ही होता है। गैस्केट बोलने से भी चलेगा, पैकिंग बोलने से भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हम रेसिवन, और भाई रेसिवन जम जाता है ना इसलिए छेद करना पड़ता है। चलो चारों तरफ हम मार लेते हैं, ठीक है ना। पैकिंग है तो फिर स्टार्ट करके साउंड सुनाएंगे। पहले साउंड कैसा था, घर घर या था। इसका इंजन ऑयल जो है ना दोस्तों 6-7 दिन पहले चेंज किया था जिनका गाड़ी, और टाइमिंग चेंज भी उन्होंने लाया, जिनका गाड़ी उन्होंने लाया। तो बाहर में काम हो रहा है, एक सर्विस हो रहा है उधर, और ये गाड़ी हम करते देखो 4 बज चुका है। तो हम धीरे धीरे इसको फंसा लेते दोस्तों, ठीक है ना। लगता है मुझे दोनों हाथ का मदद लेना पड़ेगा दोस्त। बैठ गया। फटाफट से हम अभी बोल्ट सब फंसा लेते, ठीक है ना। फिर स्टार्ट करके ये बाद में लगाएंगे, टॉप कवर बाद में लगाएंगे। इसे स्टार्ट करके साउंड सुनाएंगे। साउंड पहले था खर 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 खरिया था, बिल्कुल कंप्लीट स्टार्ट करके साउंड भी सुनाएंगे। फिर होगा कंप्लीट। देखिए दोस्तों साउंड बिल्कुल सही है, साउंड में ज़रा से भी प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सक्सेस, बिल्कुल सक्सेस। देखिए स्टार्ट है गाड़ी, ठीक है ना। अभी स्टार्ट है गाड़ी। देखिए लगता है ना बहुत आदमी से शायद बंद हो गया, नहीं बिल्कुल सक्सेस। देखिए साउंड सुन हो रहा है, बिल्कुल सक्सेस। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।